अस्सलामुअलैकुम, कैसे हैं आप सब लोग। उम्मीद करती हूँ आप सब लोग ठीक होंगे, खैरियत से होंगे। आज मैं आप लोगों को एक न्यू रेसिपी सिखाऊंगी। रमज़ान की स्पेशल रेसिपी है, तो आप लोगों ने स्टेप बाय स्टेप रेसिपी देखना है और मुझे अपना फीडबैक ज़रूर देना है। आज मैं आप लोगों को आलू की कचौरी बनाना सिखाऊंगी, जिसमें आप लोगों को मैदे की बिल्कुल भी ज़रूरत नहीं है। बस चंद एक चीज़ों से आप लोग इस कचौरी को तैयार कर सकते हैं। रमज़ान के लिहाज से स्पेशल रेसिपी है। तो सबसे पहले 3 अदद आप लोगों ने आलू ले लेने हैं। इनको बॉईल करके ठंडा करके मैश कर देना है, ठीक है। जैसे कि आप लोग देख रहे होंगे, आलूओं को मैंने मैश कर दिया। अब हम इसमें डाल देंगे प्याज, टमाटर, अदरक, लहसुन की ग्रेवी। इसके अलावा हरी मिर्चें, हरा धनिया और थोड़ा सा बॉयल किया हुआ चिकन, ठीक है। ये तमाम चीज़ें ऐड करने के बाद सबसे पहले इसको आप लोगों ने मैशर की मदद से अच्छे तरीके से मैश करना है, मिक्स करना है, ताकि बहुत अच्छे तरीके से इसकी मिक्सिंग हो जाए, ठीक है। इसके बाद इसमें अब हम कुछ पाउडर मसाले डालेंगे। जैसे ही इसकी मिक्सिंग हो जाएगी तो आप लोगों ने इसमें पाउडर मसाले ऐड करने हैं, जिसमें हस्बे ज़ायका नमक, काली मिर्चें, इसके अलावा धनिया पाउडर, लाल मिर्चों का पाउडर, थोड़ा सा आप लोगों ने इसमें चाइनीज़ सॉल्ट भी ऐड करना है टेस्ट के लिए, ठीक है। ये तमाम चीज़ें ऐड करने के बाद इसको बहुत अच्छे तरीके से मिक्स करना है। मिक्सिंग बहुत अच्छी किया करें, मैं आप लोगों को हमेशा से कहती हूँ, क्योंकि मिक्सिंग पे डिपेंड करता है आप लोगों की रेसिपी कैसी तैयार होगी। माशाल्लाह से मैंने इसकी बहुत अच्छे तरीके से मिक्सिंग कर दी। अब हम इसमें ऐड कर देंगे तकरीबन 2 से 3 चम्मच के करीब कॉर्नफ्लोर, ठीक है। 2 से 3 चम्मच आप लोगों ने इसमें कॉर्नफ्लोर के ऐड कर देने हैं और इसको भी बहुत अच्छे तरीके से मिक्स करना है, ठीक है। अगर आप लोगों को चम्मच की मदद से मुश्किल हो रही हो तो आप लोग अपने हाथों का इस्तेमाल कर सकते हैं। तो मैं भी अपने हाथों का इस्तेमाल करती हूँ ताकि बहुत अच्छे तरीके से मैं इसकी मिक्सिंग कर दूँ, ताकि इसका टेस्ट बहुत ही अमेजिंग आए, ठीक है। मैं आप लोगों को इस वजह से कहती हूँ क्योंकि टेस्ट भी मिक्सिंग पे ही डिपेंड करता है। अगर आप लोग बहुत अच्छी मिक्सिंग करेंगे तो बहुत ही अमेजिंग टेस्ट आएगा। तो माशाल्लाह से आप लोग देख रहे होंगे मैं इसकी बहुत अच्छे तरीके से मिक्सिंग कर रही हूँ और बहुत ही अमेजिंग तरीके से आप लोगों ने इसको ऐसे डो की तरह तैयार करना है, ठीक है। तो माशाल्लाह से आप लोग देख रहे होंगे मैं इसकी बहुत अमेजिंग तरीके से मिक्सिंग कर रही हूँ। पानी का एक कतरा आप लोगों ने शामिल नहीं करना। इसमें तकरीबन 2 चम्मच के करीब कुकिंग ऑयल यूज़ करना है, ठीक है, ताकि ये अंदर से बहुत ज़्यादा हमारी सॉफ्ट तैयार हों, ठीक है। ये बहुत ही स्पेशल रेसिपी है रमज़ान की, तो आप लोग इसको ज़रूर ट्राई करें रमज़ान में। अब आज ही इफ्तारी में इस रेसिपी को ज़रूर ट्राई करें। तो माशाल्लाह से आप लोग देख रहे होंगे तकरीबन मैंने इसकी मिक्सिंग कर दी और बहुत ही अमेजिंग तरीके से इसकी मिक्सिंग हो चुकी है। अब आप लोगों ने थोड़ा सा हाथों पे ऑयल लगा देना है, ठीक है। थोड़ा सा मैं हाथों पे ऑयल लगा लूँगी ताकि हाथ अच्छे तरीके से ग्रीस हो जाए और मसाला हमारे हाथों पे ना चिपके। तो थोड़ा थोड़ा आप लोगों ने ऐसे मसाले को लेते जाना है, जो कि हम लोगों ने तैयार किया है वो लेते जाना है और एक कचौड़ी की शेप को तैयार करते जाना है ज़बरदस्त तरीके से। बहुत ही आसानी से ये आप लोगों की शेप तैयार हो जाएगी। ये देखिए कितनी आसानी से मैं इसको तैयार कर रही हूँ। इस तरीके से आप लोग इसको तैयार कर सकते हैं। और ये आलू की कचौरी ना, इसमें आप लोगों को फिलिंग करने की ज़रूरत पड़ेगी ना कुछ और बहुत ही स्पेशल तरीके से ये तैयार भी हो जाएगी। ये देखें इस साइज़ में आप लोगों ने इसको तैयार करना है और इसको बहुत अच्छे तरीके से सेट कर देना है। जैसे कि मैं इसको सेट कर रही हूँ, इस तरीके से आप लोगों ने इसको सेट भी करते जाना है और माशाल्लाह से बहुत ही स्पेशल तरीके से ये हमारी तैयार होगी। तो तमाम को मैं ऐसे तैयार करके फिर आप लोगों को लेके चलूँगी इसकी फाइनल लुक की तरफ, ठीक है। तमाम को मैं तैयार कर लेती हूँ, उसके बाद चलेंगे नेक्स्ट स्टेप की तरफ। तो जल्दी जल्दी से मैं आप लोगों के सामने तैयार कर रही हूँ। ये देखें माशाल्लाह सिर्फ आप लोगों ने बॉल बनानी है और ऊपर से ऐसे प्रेस कर देना है और इसको ऐसे इसकी शेप को तैयार कर देना है गोल शेप। जितना आप लोगों से हो सके उतना आप लोगों ने इसको बारीक कर देना है ताकि बहुत ही आसानी से ये फ्राई भी हों और एक अमेजिंग सा टेस्ट भी आए और अंदर तक इसके टेस्ट चला जाए, ठीक है। तो ऐसे तमाम को तैयार करती हूँ। उसके बाद नेक्स्ट स्टेप, तमाम को मैंने तैयार कर दिया। आप लोग देख रहे होंगे बहुत ही स्पेशल तरीके से ये तैयार हुई हैं और आप लोग देख रहे होंगे बारीक सी ये तैयार हुई हैं और एक ही साइज़ की तैयार हुई हैं। इस तरीके से आप लोगों ने तमाम को तैयार करने के बाद अब हम इनको करेंगे फ्राई करने के लिए मैं आप लोगों को हमेशा से कहती हूँ कि ऑयल पहले गर्म होना चाहिए, उसके बाद इनको डाला करें, ठीक है। इनको डालने के बाद एक साइड पे कलर आने देंगे। माशाल्लाह एक साइड पे
एक खूबसूरत सा कलर आ चुका है। अब हम इसकी साइड को चेंज करेंगे और जो आप लोगों को लगे कि इस साइड पे कलर नहीं आया उसको चेंज बिल्कुल भी ना करें, ठीक है, वरना टूटने का ख़तरा होता है। तो आप लोगों ने एक साइड पे कलर आने देना है। तो माशाल्लाह से आप लोग देख रहे होंगे दोनों साइडों पर एक अमेजिंग सा कलर आ चुका है और बहुत ही स्पेशल तरीके से ये हमारी फ्राई हो चुकी हैं। तमाम को फ्राई करके फिर आप लोगों को नेक्स्ट स्टेप की तरफ लेके चलूँगी। माशाल्लाह तमाम कचौड़ियों को मैंने फ्राई कर दिया एक अमेजिंग तरीके से। आप लोग इनको फ्रीज़ करके भी रख सकते हैं और जब आप लोगों का दिल करे आप लोग इनको फ्राई कर सकते हैं, ये बिल्कुल भी ख़राब नहीं होगी। माशाल्लाह आप लोग इसकी लुक देखें कितनी अमेजिंग तरीके से हमारी ये आलू की कचौड़ी तैयार हुई है। बहुत ही स्पेशल रेसिपी है, एक बार आप लोगों ने इस रेसिपी को ज़रूर ट्राई करना है। मुझे अपना फीडबैक ज़रूर देना है। अगर आप लोगों को आलू की कचौड़ी की रेसिपी पसंद आए लाइक करें, ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें। इंशाल्लाह कल न्यू रेसिपी के साथ हाजिर होंगी, तब तक के लिए अल्लाह हाफिज़।